This pad is yes. No problem. Turn around again. फिर से हाँ फिर से होगी जरा. फ्लेक्सर्स की कुछ मसल्स और हैं जो डीएक्टिवेट हैं, वो L5 S1 की साइड से जाती है, तो जिसकी वजह से इनको ये इश्यूज आ रहे हैं. अब अपना हाथ यहाँ रखिए आप, ठीक है, और ये चीज़ यहाँ, ये चीज़ बेसिकली अब हम रिलीज कर रहे हैं L5 को. L5 S1. वेरी गुड. टर्न अराउंड. अब उस साइड देखिए. ऐसी यस यस यस. मेरे को लगता है अब थोड़ा सा डर खत्म हुआ होगा आपका. हाँ जी. है नहीं लगता? गलत है क्या मैं? नहीं, आराम पड़ गया. आराम पड़ गया ना आपको. वेरी गुड. आराम. ये देखिए आप. नहीं जा रहा है. नहीं जा रहा ना. सब टाइट है आपका. वेरी गुड. यस वेरी गुड. आपको फील हो रही है? आवाजें आ रही है? हाँ जी. यस. हमने इनका L5 भी एडजस्ट किया है. ठीक है. गुड. ठीक है. चलो नाउ अब हम आपका थोड़ा एंकल का पोजीशन देखते हैं कि अभी इसमें क्या इश्यूज हैं. मैं आपको इधर की तरफ दबाऊंगा, आपको इधर की तरफ दबाऊंगा. ठीक है. आपने इस साइड लग के आना है, रोकना है. चलिए. मैं बाहर की तरफ प्रेस, मैं ऐसे दबाऊंगा आपको बाहर की तरफ. ये ठीक है. फ्रंट साइड को लेके ऐसे करें. मैं ऐसे कर रहा हूँ, आप आगे की तरफ. मैं दबा रहा हूँ आगे. अभी हाँ करो. इंटरनल इश्यूज हैं. हाँ अंदर की तरफ ऐसे. हाँ ऐसे. यस करें. नहीं इस पर ऐसे होगा ही नहीं. हाँ ठीक है. ऐसे करें. आगे आगे की तरफ लें. ओके. आउट लें. आउट बाहर की तरफ. हाँ गुड. प्रेस करें मुझे. ठीक है. ठीक है. ठीक है. रिलैक्स छोड़ दो. इस पार्ट का जो अंगूठा है ना आपका, हाँ. ये प्रेशर ले रहा है. कभी कभी क्या होता है कि अगर आपका जो बिग टो है, ये जब आप ग्राउंड पे चलते हैं ना, तो बिग टो में ना अगर प्रेशर होता है, ये अगर पूरी तरह मूवमेंट नहीं ले सकता, तो सारा प्रेशर आपके हिप को लेना पड़ता है, और इसीलिए लोगों के हिप में पेन आने लगता है. तो ये पार्ट भी जो है, इसको हम स्टिफ होने की वजह से हिप के अंदर ओवर एक्टिव हो जाती है. हिप की मसल जो ज्यादा काम करने लगती है, क्योंकि इसको भी तो काम करना चाहिए ना जब चलेगी. तो चलने में क्या होना चाहिए, नीचे का भी मसल काम करना चाहिए, ऊपर का भी मसल. लेकिन अगर ऊपर की मसल काम करेगी और नीचे की मसल काम नहीं करेगी, तो आप में हिप में, इसीलिए आपको हिप में भी प्रॉब्लम रहती है. इसी वजह से, क्योंकि जब आप वर्क करते हो और जब लोड लेते हो, जब आप लॉन्ग स्टैंडिंग करते हो, तो आपका हिप ज्यादा काम कर रहा है, ये मसल काम नहीं कर रही है. ठीक है. तो इसको मैं रिलीज करूंगा. गुड गुड. आप कम चिल्ला रहे हो, थोड़ा चिल्ला सकते. दर्द हो रहा है मुझे सच्ची. हाँ मुझे पता है आपके इशू है. गुड. नाइस. 1 2 3 4 5. रिलैक्स. वेरी गुड. वेरी गुड. बॉडी को रिलैक्स छोड़ें. नाइस. गुड. परफेक्ट. परफेक्ट. नाइस नाइस नाइस. जो जॉइंट आपका इशू कर रहा था, मैं उसको थोड़ा ओपन कर रहा हूँ, जिसकी वजह से आप इंटरनली वीक थे. जो ये पैर इंटरनली कम जा रहा था, इसीलिए इशू आ रहा था. टूट ना जाएगा ऐसे. नहीं, आप हमारे पेशेंट हैं, कैसे टूटेगा. रिलैक्स हो जाओ. रिलैक्स. 2 3 4. रिलैक्स.
बॉडी रिलैक्स करो। थोड़ा साइड टर्न लो। आपने बताया कि आपको इधर की तरफ पेन रहता है, ये ठीक है, पेन होएगा। मैं थोड़ा सा कैरोप्रैक्टर में बेसिकली वो स्पाइन एडजस्टमेंट करते हैं और हैंड्स का ज़्यादा यूज़ करते हैं मोबिलाइज करने के लिए मसल्स को, और जितनी मसल्स मोबिलाइज होती है उतना ही वो बेटर होती है, उतना ही वो रिलैक्स होती है, उतनी उसकी स्टिफनेस कम होती है। तो मैं आपके मैं आपको ऐसे कर रहा हूँ, आप इसको दर्द हो रहा है सच्ची, बहुत दर्द हो रहा आगे आगे की तरफ लेंगे पैर को, ठीक है, हल्के हल्के लो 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 लो, ऐसे? हाँ ऐसे, अच्छा, घुटने ऐसे, से। हाँ, करो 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 करो, 1, चलो, यस, डाउन, बैक, अप, फ्रंट, बैक, फ्रंट, बैक, फ्रंट, बैक, फ्रंट, बैक, फ्रंट, बैक, फ्रंट, बैक, फ्रंट। अभी रिलैक्स। अभी पेन हो रहा है आपको? नहीं। देखिए, ऑलराइट, ठीक है पल्लवी जी, आपका ट्रीटमेंट हो गया। थैंक यू। कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा, Very पूरी good. बॉडी रिलैक्स हो गई। थैंक यू। Wow.